वेलकम टू माय चैनल रियल मानसी। आशा करुच्ची आप समस्ते भलरे थे खुशी थे। तो चलतु आज घर घर कहानी को टिके प्रोब्लेम को सॉल्व करदबा। माने समस्त घरे भात कले अलरेडी भात बड़ी पड़े जहाँ पखाड़ कर खाई दिखती ना फिंगी दिखती ना गाई को दे दिखती। तो आज चलतु अरुआ भात बड़ी पड़ने कौन करेंगे तार नुआ रेसिपी जाना। आज चलतु से बड़ी पड़े भात को भेज फ्राइड राइस बनईदबा। तो मुझे भेज फ्राइड राइस नहीं बीन्स नहीं पियाज चार्टा नहीं टमाटो प्यूरी नहीं ता सहित लंका नहीं धनिया पत्र नहीं सोयाबीन को नहीं। प्रथम तेल रे टिके लुण हल्दी सहित बीन्स को प्रथम हल्का फ्राए करके भाजीदबा। लुण हल्दी देकी ताको हल्का सॉफ्ट करके भाजी सारा पर भाजवा पटे एपटे मो भात गुड़ी को भल भाव गोटा गोटा करके या कर सारी। तापर बीन्स को भल कि खोली देकी प्लेट रे सोयाबीन को पानी रे चिपुड़ी देकी भल भाव तेल रे आ लुण बिना लुण हल्दी न दे कारण तेल रे टिके लुण हल्दी भाग थिबो। तो लुणिया से मुझे सोयाबीन को हल्का फ्राए करके खोली दे सारा पर तेल रे टिके जीरा देकी अदा रसुण छेचा को पके देची। ताकू भल भाव हल्का रेड कर सारा पर पियाज को पकई देकी ताकू भल भाव फ्राए करी जस्ट सॉफ्ट हो गला जाए सतमच कर सॉफ्ट हाँपाई हल्का पानी दे दूची आउ टे लुण हल्दी दे दूची। तो ताकू मु हल्का फ्राए कर दूची जमी सॉफ्ट होमी भातटा आम जो पकेबू ना से पियाज अंश टे देखा। तो रेड करदे तार अंशटा टे कमिज तो से मुझे फ्राए करूना। तो ये मुझे भल भाव सॉफ्ट कर सारा टमाटो प्यूरी को पकई देकी हल्का पानी देकी लंका लुण हल्दी को पकई देकी भल भाव कषिदेवी। आपण मैंने मोरी आप स्पाइसी लेवल आप एंजॉय करेंगे। तो लंका गुंड मु अल्प टे देखी कंचा लंका पकई देकी भल भाव कषि दे सारा पर कषा कषि एत कषिबे जमी टमाटो जो बास्ना गोटे आसेनी से जमी न आसो। कषा कषि सारा पर भाजी बीन्स आ सोयाबीन को पकई देकी भल भाव कषिदबा। कषा कषि जिते करेंगे तरकारी से टेस्ट आसो। तो ये कषा कषि सारा पर आम जो रखि भात गुड़ी को अरुआ भात गुड़ी को या सह पकई देकी हल्का टिके पानी देदबा जमी भातटा टाण जेहेतु थी तो सॉफ्ट करने हल्का टिके पानी देदेवे। तो भात गुड़ी को पकई देकी भल भाव गुड़े गुड़ा देवे जमीका पूरा मसला चारिआडे हो। तो ताकू टिके हल्का पानी देथिबे जो ताकू फ्राए करदे जमी पानी का पूरा सुखी जीवो। भल भाव फ्राए कर सारा पर बनीगला आपण मानकर टेस्टी भेज फ्राइड राइस घरे खातु। आमि नुआ नुआ रेसिपी पाइबा मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु। आपण माने वीडियो देखुचंती हेले सब्सक्राइब